ખેડા જિલ્લાના અસામલી ગામમાં સંજયભાઈ મકવાણાના નેજા હેઠળ મુખ્ય ચોખા સંશોધન કેન્દ્ર આણંદ કૃષિ યુનિવર્સિટી નવા ગામ દ્વારા ઓરણ ડાંગર નિદર્શન પ્લોટ કાર્યક્રમ યોજવામાં આવ્યો જેમાં આશરે પચાસ જેટલા ગ્રામજનો હાજર રહ્યા હતા રિપોર્ટર નીરજ મકવાણા ખેડા આજના કાર્યક્રમ વિશે તમે શું કહેવા માંગો છો આજ જો કાર્યક્રમ હોય ઉસકે અનુસાર શું કહેવા ના એ કાર્યક્રમ હે ને એ લોકો કો ખેડૂતો जागरूक करने के लिए है कि कैसे डी एस आर पद्धति की जो दो डांग डांगर धान की जो गहराइटी होती है उसको कैसे हम डी एस आर मतलब डायरेक्ट गुजराती में जब वावणी कहवा ओरा पद्धति कहवा पद्धति की कई रीते उसको हम ग्रो कर सकते हैं उसकी समझ आप समझ लिया है और आनंद एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में से सब साइंटिस्ट और ऑफिसर्स आए हैं हम और उसके साथ साथ सी आर आर आई कटक, आ, कटक और हैदराबाद से भी सब साइंटिस्ट और आए हुए हैं और उन्होंने सभी गांव के किसानों को मार्गदर्शन दिया किसानों के जो भी प्रश्न थे उसको उसके जवाब दिया उनको नई नई वैरायटी के बारे में और और धान की खेती में क्या प्रॉब्लम आता है उसका सॉल्यूशन भी दिया આપનો પરિચય આપો હું ડૉક્ટર એમ બી પરમાર મુખ્ય ચોખા સંશોધન કેન્દ્ર આણંદ કૃષિ યુનિવર્સિટી નવાગામ આપણા કેન્દ્ર ખાતે આજરોજ ભારતીય ચોખા અનુસંધાન સંસ્થા હૈદરાબાદ અને કેન્દ્રીય ચોખા અનુસંધાન સંસ્થાન કટકથી જે છે એ વૈજ્ઞાનિકોની ટીમ આવેલી હતી જે અમારા ડાંગરના જુદા જુદા અખતરા અને સંશોધનની કામગીરીનું નિરીક્ષણ કરવા આવેલા હતા તેઓને અમે વિનંતીથી અહીંયા આપના સંજયભાઈના ગામ અસામલી ખાતે જે છે એ ખેડૂતોની સભાને સંબોધિત કરવા માટે આમંત્રિત કર્યા અને સૌ ખેડૂતો પણ ઉપસ્થિત રહ્યા કે જેઓને અમે સીધી વાવણી પદ્ધતિથી ડાંગરની ખેતી કઈ રીતે કરવી સીધી વાવણી પદ્ધતિથી ખેતી કરવાથી ડાંગરમાં શું શું પ્રશ્નોનું નિરાકરણ થાય છે શું શું સમસ્યાઓનું નિરાકરણ સાથે થાય છે સાથે સાથે શું શું ફાયદાઓ જે થાય છે કે જેનાથી આપણી આવક તો વધે જ છે ખેતી ખર્ચ ઘટે છે અને સાથે સાથે પર્યાવરણને અને જમીનની જે સ્વાસ્થ્ય જાળવવું જોઈએ અને આપણું મનુષ્યનું પણ જે સ્વાસ્થ્ય જાળવવું જોઈએ એમાં શું શું ફાયદાઓ થાય છે તેના વર્ષે પણ ખૂબ ઊંડી ચર્ચાઓ કરી સરકાર नमस्कार मेरा नाम पद्मावती है मैं प्रधान शास्त्रवेद हूँ भारतीय वरि परिशोधना संस्था हैदराबाद से हूँ और हम यहाँ पे नौगाम में मॉनिटरिंग करने के लिए आए हैं जो हमारा ए सी होता है उसका मॉनिटरिंग के लिए आया है और परमर साहब के साथ यहाँ पे ये यह फार्मर्स मीट में आया है यहाँ पे ये यह डायरेक्ट सीडेड राइस जो आप सीधी बुआई का वो जो राइस फार्मिंग है उसके बारे में भी हम फार्मर्स को बताने के लिए आए हैं और मैं एक्चुअली मैं कीटक शास्त्र विभाग में काम करती हूँ प्रधान शास्त्र हूँ और इसलिए कि यहाँ पे ये चूसिया वो वो भी सफ़ेद पीठ वाले चूसिया और आ, पति मोडक आगा। आगा। पान, पान, पान लीफ फोल्डर।, फोल्डर वो बहुत ज़्यादा है करके बताया फार्मर्स इसके लिए हमने जो भी पद्धति हम बोलते हैं कि समग्र समग्र सस्य रक्षण ये नहीं कि सिर्फ वो नाशनियों से ही वो उसको कंट्रोल करना चाहते हैं उसके अलावा भी बहुत कुछ पद्धतियाँ हैं जिससे एक कीट का कम कर सकते हैं उसके बारे में मैंने मैंने थोड़ा अवलोकन करवाया इन राइट, इन फार्मर्स को और उसके अलावा भी और जो भी हम कर कर रहे हैं वहाँ यह भारतीय परिषद में उसके बारे में भी हमने यहाँ का फार्मर्स का अवलोकन करवाया धन्यवाद से हम लोग मेरा नाम कल्याणी है मैं हमारे पूरे समूह के साथ आज यहाँ पे आई थी तो हमने आज किसानों से महिला किसानों से और पुरुष किसानों से थोड़ी चर्चा की कि कौन से कौन से विविध तरह की यहाँ पे जो प्रजातियाँ हैं चावल की डांगर की कौन सी कौन सी वो लोग लगाते हैं अपने खेतों में और क्या क्या उनको दिक्कत होती है तो उसी के अनुसार हमारे वैज्ञानिकों ने थोड़ा उन उस पर उनका परिचय लिया उन्हें बताया कि उसका निवारण किस किस पद्धतियों से हो सकता है तो इसके लिए अभी हम लोगों ने उसके बाद वापस उन उन लोगों से चर्चा किया कि जो दिक्कत है जैसा भौगोलिक पद्धति है जिस तरह से वो लोग सोइंग करते हैं खेती करते हैं उसके अनुसार जो जो हमारी डांगर की प्रजातियां है इस भौगोलिक जगह के लिए तो हमने उसके बारे में भी उनसे चर्चा की और उनसे हम उनको हमने ये बताया कि किस तरह का चावल दाना और उन लोगों का किस तरह का वो चाहते हैं कि उनका मार्केट प्राइस हो जो खुद का कंजम्पन के लिए या खुद के खाने के लिए भी और बाहर जाकर दुकानों में भी बेच सके या मंडियों में बेच सके उस तरह से हमने इन लोगों सबसे चर्चा की और हमें बहुत ही आनंद है कि हम लोग आनंद से आए और इन्होंने बहुत ही आनंद से हमको सब बताया हमसे चर्चा की इसके लिए हम सबको सभी किसानों को और संजय जी को खास करके और हमारे आनंद कृषि विभाग के सब लोगों को धन्यवाद करते हैं नमस्कार